पूरे चांद की रात, अप्रैल का महीना था। बादाम की डालियां फूलों से लद गई थीं और हवा में बर्फीली खुनकी के बावजूद बहार की लताफत आ गई थी। बुलंद और बाला तंगों के नीचे मखमली दूब पर कहीं कहीं बर्फ के टुकड़े सफेद फूलों की तरह खिले हुए नजर आ रहे थे। अगले माह तक ये सफेद फूल इसी दूब में जज्ब हो जाएंगे और दूब का रंग गहरा सब्ज हो जाएगा और बादाम की शाखों पर हरे हरे बादाम पुखराज के नगीनों की तरह झिलमिलाएंगे और नीलगू पहाड़ों के चेहरों से कोहरा दूर होता जाएगा और इस झील के पुल के पार पगडंडी की खाक मुलायम भेड़ों की जानी पहचानी बा से झंझना उठेगी और फिर इन बुलंदों बाला तंगों के नीचे चरवाहे भेड़ों के जिस्मों से सर्दियों की पली हुई मोटी मोटी गफून गर्मियों में कुतरते जाएंगे और गीत गाते जाएंगे। लेकिन अभी अप्रैल का महीना था। अभी तंगों पर पत्तियां ना फूटी थीं। अभी पहाड़ों पर बर्फ का कोहरा था। अभी पगडंडी का सीना भेड़ों की आवाज से गूंजा ना था। अभी समल की झील पर कंवल के चराग रोशन ना हुए थे। झील का गहरा सब्ज पानी अपने सीने के अंदर उन लाखों रूपों को छुपाए बैठा था जो बहार की आमद पर यकायक उसकी सतह पर एक मासूम और बेलौस हंसी की तरह खिल जाएंगे। पुल के किनारे किनारे बादाम के पेड़ों की शाखों पर शगुफे चमकने लगे थे। अप्रैल में ज़मिस्तान की आखिरी शब में जब बादाम के फूल जागते हैं और बहार के नकीब बनकर झील के पानी में अपनी किश्तियां तैराते हैं। फूलों के नन्हे नन्हे शिकारे सतह आब पर रक्सां और लर्जां बहार की आमद के मुंतज़िर हैं। पुल के जंगले का सहारा लेकर मैं एक अरसे से उसका इंतजार कर रहा था। सपहर खत्म हो गई, शाम आ गई। झील वला को जाने वाले हाउस बोट पुल की संगलाखी मेहराबों के बीच में से गुजर गए और अब वो उफुक की लकीर पर कागज की नाव की तरह कमजोर और बेबस नजर आ रहे थे। शाम का किरमजी रंग आसमान के इस किनारे से उस किनारे तक फैलता गया और किरमजी से सुरमई और सुरमई से सियाह होता गया। हत्ता की बादाम के पेड़ों की कतार की ओट में पगडंडी भी सो गई और फिर रात के सन्नाटे में पहला तारा किसी मुसाफिर के गीत की तरह चमक उठा। हवा की खुनकी तेज तर होती गई और नथने उसके बर्फीले लम्ब से सुन्न हो गए। और फिर चांद निकल आया और फिर वो आ गई, तेज तेज कदमों से चलती हुई, बल्कि पगडंडी के ढलान पर दौड़ती हुई। वो बिल्कुल मेरे करीब आके रुक गई। उसने आहिस्ता से कहा, हाय। उसकी सांस तेजी से चल रही थी, फिर रुक जाती, फिर तेजी से चलने लगती। उसने मेरे शाने को अपनी उंगलियों से छुआ और फिर अपना सर वहां रख दिया और उसके गहरे सियाह बालों का परेशान घना जंगल दूर तक मेरी रूह के अंदर फैलता चला गया और मैंने उससे कहा, सपहर से तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ। उसने हंसकर कहा, अब रात हो गई है, बड़ी अच्छी रात है। उसने अपना कमजोर नन्हा छोटा सा हाथ मेरे दूसरे शाने पर रख दिया और जैसे बादाम के फूलों से भरी शाख झुककर मेरे कंधे पर सो गई। देर तक वो खामोश रही, देर तक मैं खामोश रहा। फिर वो आप ही आप हंसी, बोली, अब्बा मेरे पगडंडी के मोड़ तक मेरे साथ आए थे क्योंकि मैंने कहा मुझे डर लगता है। आज मुझे अपनी सहेली रज्जो के घर सोना है, सोना नहीं जागना है। क्योंकि बादाम के पहले शगुफों की खुशी में हम सब सहेलियां रात भर जागेंगी और गीत गाएंगी और मैं तो सपहर से तैयारी कर रही थी इधर आने की। लेकिन धान साफ करना था और कपड़ों का ये जोड़ा जो कल धोया था आज सूखा ना था। उसे आग पर सुखाया और अम्मा जंगल से लकड़ियां चुनने गई थी, वो अभी आई ना थी और जब तक वो ना आती मैं मक्की के भुट्टे और खुश्क खुबानियां और जरवालो तुम्हारे लिए कैसे ला सकती हूँ। देखो ये सब कुछ लाई हूँ तुम्हारे लिए। हाय तुम सचमुच खफा खड़े हो, मेरी तरफ देखो मैं आ गई हूँ। आज पूरे चांद की रात है, आओ किनारे लगी हुई कश्ती खोलें और झील की सैर करें। उसने मेरी आंखों में देखा और मैंने उसकी मोहब्बत और हैरत में गुम पुतलियों को देखा जिनमें उस वक्त चांद चमक रहा था और ये चांद मुझसे कह रहा था, जाओ कश्ती खोल के झील के पानी पर सैर करो। आज बादाम के पीले शगुफों का मुसर्रत भरा त्योहार है। आज उसने तुम्हारे लिए अपनी सहेलियों, अपने अब्बा, अपनी नन्ही बहन और अपने बड़े भाई सबको फ्रेम में रखा है क्योंकि आज पूरे चांद की रात है और बादाम के सफेद खुश्क शगुफे बर्फ के गालों की तरह चारों तरफ फैले हुए हैं और कश्मीर के गीत उसकी छातियों में बच्चे के दूध की तरह उमड़ आए हैं। उसकी गर्दन में तुमने मोतियों की ये सत लड़ी देखी, ये सुर्ख सत लड़ी उसके गले में डाल दी और उससे कहा, तो आज रात भर जागेगी। आज कश्मीर की बहार की पहली रात है।
आज तेरे गले में कश्मीर के गीत यूं खिलेंगे जैसे चांदनी रात में जाफरान के फूल खिलते हैं। ये सुर्ख सत लड़ी पहन ले। चांद ने ये सब कुछ उसकी हैरान पुतलियों से झांक के देखा, फिर यकायक कहीं किसी पेड़ पर एक बुलबुल नगमासरा हो उठी और कश्तियों में चिराग झिलमिलाने लगे और तंगों से परे बस्ती में गीतों की मध्यम सदा बुलंद हुई। गीत और बच्चों के कहे और मर्दों की भारी आवाजें और नन्हे बच्चों के रोने की मीठी सदाएं और छतों से जिंदगी का आहिस्ता आहिस्ता सुलगता हुआ धुआं और शाम के खाने की महक, मछली और भात और कड़म के साग का नर्म नमकीन और लतीफ जायका और पूरे चांद की रात का बहार आफरी जोबन। मेरा गुस्सा धुल गया। मैंने उसका हाथ अपने हाथ में ले लिया और उससे कहा, आओ चले झील पर। पुल गुजर गया, पगडंडी गुजर गई, बादाम के दरख्तों की कतार खत्म हो गई। तल्ला गुजर गया। अब हम झील के किनारे किनारे चल रहे थे। झाड़ियों में मेढक बोल रहे थे। मेढक और झींगुर और बिनरी, उनकी बेहंगम सदाओं का शोर भी एक नगमा बन गया था। एक ख्वाबनाक सिम्फनी और सोई हुई झील के बीच में चांद की कश्ती खड़ी थी। साकिन चुपचाप, मोहब्बत के इंतजार में, हजारों साल से इसी तरह खड़ी थी। मेरी और उसकी मोहब्बत की मुंतजिर, तुम्हारी और तुम्हारे महबूब की मुस्कुराहट की मुंतजिर, इंसान के इंसान को चाहने की आरज़ू की मुंतजिर। ये पूरे चांद की हसीन पाकीज़ा रात किसी कुंवारी के बेछुए जिस्म की तरह मोहब्बत के मुकद्दस लम्स की मुंतजिर है। कश्ती खुबानी के एक पेड़ से बंधी थी, जो बिल्कुल झील के किनारे उगा था। यहाँ पर जमीन बहुत नरम थी और चांदनी पत्तों की ओट से छनती हुई आ रही थी और मेढक हौले हौले गा रहे थे और झील का पानी बार बार किनारे को चूमता जाता था और उसके चूमने की सदा बार बार हमारे कानों में आ रही थी। मैंने दोनों हाथ उसकी कमर में डाल दिए और उसे जोर जोर से अपने सीने से लगा लिया। झील का पानी बार बार किनारे को चूम रहा था। पहले मैंने उसकी आंखें चूमी और झील की सतह पर लाखों कंवल खिल गए। फिर मैंने उसके रुखसार चूमे और नर्म हवाओं के लतीफ झोंके यकायक बुलंद होके सदाहा गीत गाने लगे। फिर मैंने उसके होंठ चूमे और लाखों मंदिरों, मस्जिदों और कलीसाओं में दुआओं का शोर बुलंद हुआ और जमीन के फूल और आसमान के तारे और हवाओं में उड़ने वाले बादल सब मिलके नाचने लगे। फिर मैंने उसकी ठोड़ी को चूमा और फिर उसकी गर्दन के पेचो खम को, और कंवल खिलते खिलते सिमटते गए कलियों की तरह और गीत बुलंद हो के मध्यम होते गए और नाच धीमा पड़ता पड़ता रुक गया। अब वही मेढक की आवाज़ थी, वही झील के नर्म नर्म बोसे और कोई छाती से लगा सिसकियां ले रहा था। मैंने आहिस्ता से कश्ती खोली। वो कश्ती में बैठ गई। मैंने चप्पू अपने हाथ में ले लिया और कश्ती को खेकर झील के मरकज में ले गया। यहाँ कश्ती आप ही आप खड़ी हो गई, ना इधर बहती थी ना उधर। मैंने चप्पू उठाकर कश्ती में रख लिया। उसने पोटली खोली, उसमें से जरवालो निकालकर मुझे दिए। खुद भी खाने लगी। जरवालो खुशक थे और खट्टे मीठे। वो बोली, ये पिछली बार के हैं। मैं जरवालो खाता रहा और उसकी तरफ देखता रहा। वो आहिस्ता से बोली, पिछली बहार में तुम ना थे, पिछली बहार में मैं ना था। और जरवालों के पेड़ फूलों से भर गए थे और जरा सी शाख हिलाने पर फूल टूटकर सतह जमीन पर मोतियों की तरह बिखर जाते थे। पिछली बहार में मैं ना था और जरवालों के पेड़ फलों से लदे फंदे थे। सब्ज सब्ज जरवालो, सख्त खट्टे जरवालो जो नमक मिर्च लगा के खाए जाते थे और जबान सीसी करती थी और नाक बहने लगती थी और फिर भी खट्टे जरवालो खाए जाते थे। पिछली बहार में मैं ना था और ये सब्ज सब्ज जरवालो पक के पीले और सुनहरे और सुर्ख होते गए और डाल डाल में मुसर्रत के सुर्ख शगुफे झूम रहे थे और मुसर्रत भरी आंखें, चमकती हुई मासूम आंखें उन्हें झूमता हुआ देखकर रक्सा करने लगतीं। पिछली बहार में मैं ना था और सुर्ख सुर्ख जरवालो खूबसूरत हाथों ने इकट्ठे कर लिए। खूबसूरत लबों ने उनका ताज़ा रस चूसा और उन्हें अपने घर की छत पर ले जाकर सूखने के लिए रख दिया कि जब ये जरवालो सूख जाएंगे, जब एक बहार गुजर जाएगी और दूसरी बहार आने को होगी तो मैं आऊँगा और उनकी लज्जत से लुत्फ़अंदोज़ हो सकूँगा। जरवालो खा के हमने खुश्क खूबानियाँ खाईं। खूबानी पहले तो बहुत मीठी मालूम ना होती, मगर जब दहन के लुआब में घुल जाती तो शहद और शक्कर का मज़ा देने लगती। नर्म नर्म बहुत मीठी है ये, मैंने कहा। उसने एक गुठली को दांतों से तोड़ा और खूबानी का बीज निकाल के मुझे दिया।
खाओ। बीज बादाम की तरह मीठा था। ऐसी खुबानियां मैंने कभी नहीं खाईं। उसने कहा, ये हमारे आंगन का पेड़ है। हमारे यहाँ खुबानी का एक ही पेड़ है, मगर इतनी बड़ी और सुर्ख और मीठी खुबानियां होती हैं उसकी कि मैं क्या कहूँ। जब खुबानियां पक जाती हैं तो मेरी सारी सहेलियां इकट्ठी हो जाती हैं और खुबानियां खिलाने को कहती हैं। पिछली बिहार में, और मैंने सोचा, पिछली बिहार में मैं ना था, मगर खुबानी का पेड़ आंगन में इसी तरह खड़ा था। पिछली बिहार में वो नाजुक नाजुक पत्तों से भर गया था। फिर उनमें कच्ची खुबानियों के सब्ज और नोकीले फल लगे थे। अभी इन खुबानियों में गुठली पैदा ना हुई थी और ये कच्चे खट्टे फल दोपहर के खाने के साथ चटनी का काम देते थे। पिछली बहार में मैं ना था और फिर इन खुबानियों में गुठलियां पैदा हो गई थीं और खुबानियों का रंग हल्का सुनहरा होने लगा था और गुठलियों के अंदर नर्म नर्म बीज अपने जायके में सब्ज बादामों को भी मात करते थे। पिछली बहार में मैं ना था, और ये सुर्ख सुर्ख खुबानियां जो अपनी रंगत में कश्मीरी दोशीज़ाओं की तरह सभी थीं और ऐसी ही रसदार सब्ज सब्ज पत्तों के झूमरों से झांकती नजर आती थीं। फिर अल्हड़ लड़कियां आंगन में नाचने लगतीं और छोटा भाई दरख्त के ऊपर चढ़ गया और खुबानियां तोड़ तोड़कर अपनी बहन की सहेलियों के लिए फेंकता गया। कितनी मीठी थीं वो पिछली बहार की रस भरी खुबानियां। जब मैं ना था, खुबानियां खा के उसने मकई का